Good morning, students of class 3. Students, I am sure all of you are happy and healthy. Students, today I am going to explain formal letters, that is applications. So all of you, please take out your English grammar book and turn the page to page number 94. Students, please take out your English grammar book and turn the page to page number 94, as I'll be continuing with unit 24, formal letters applications. Students, in my last video I had explained how to write an application for outstation leave, and today I'm going to explain how to write an application for a sick leave. At times we are not well and we want to avail medical leave. So how to write an application to ask permission from principal ma'am to grant you sick leave. At times due to change in weather or something like that, we need one day's sick leave. So today I'm going to explain how to write an application to the principal for sick leave. So students, let's start again with the main parts of the formal letter. And all of you know that formal letters are the letters which are written to specially the principal of school, colleges or official bodies for requesting to grant you something. Fine. So today also we'll be writing an application to our school principal requesting her to grant you a day's sick leave. Fine. So first of all, let's revise the main parts of the formal letter. Students, the main parts of the formal letter are, main parts beta formal letter ke kya hai. Now first of all, you need to imagine this as your margin line. All of you have got a red margin line in your English notebook. Bas beta isi ko hume apni line samajh ke chalna hai. Because हमारे जो letters है margin line से touch नहीं होने चाहिए and they should fall one below the other. तो बेटा जो first part है that is sender's address. Application का जो पहला part है that is sender's address. और ये sender's address क्या है बेटा? The one who is writing the application, उसका address. Because he is the one who is sending the application. तो जो भी एप्लीकेशन लिख रहा है ये उसका एड्रेस. फाइन. एंड वेर एवर आई एम ड्रॉइंग अ लाइन, दैट्स एन इंडिकेशन कि वहां पे आपको लाइन छोड़ना है. मेरा लाइन ड्रॉ करना इज एन इंडिकेशन फॉर यू कि आपको लाइन नहीं ड्रॉ करना है, आपको लाइन छोड़ना है. फाइन. सो आफ्टर सेंडर्स एड्रेस आई एम ड्रॉइंग अ लाइन, दैट्स एन इंडिकेशन फॉर यू दैट यू नीड टू लीव वन लाइन. सेंडर्स एड्रेस के बाद बेटा सेकेंड पार्ट इज डेट. सेकेंड पार्ट क्या है? डेट. डेट सपोज आज 12th February है, सो वील राइट 12th, देन फेब्रवरी एफ विल बी कैपिटल, देन कॉमा, देन दी ईयर, है ना. सो ये ध्यान रखना है. ठीक. देन अगेन आई एम ड्रॉइंग अ लाइन, दैट्स एन इंडिकेशन फॉर यू दैट यू नीड टू लीव वन लाइन. देन दी थर्ड पार्ट इज रिसीवर्स एड्रेस. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय रिसीवर चिल्ड्रन? रिसीवर मीन्स दी वन whom we are writing the application, and today we are going to write the application to the school principal. So here the receiver's address will be the principal, Army Public School, 39 GTC, Varanasi. But now we need to keep in mind, बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं even in senior classes. पहला तो principal's P will always be capital. ये आपको याद रखना है. Then the spelling of principal, P-R-I-N-C-I-P-A-L. Fine. बहुत सारे बच्चे इसकी जगह ये वाला प्रिंसिपल लिखते हैं, है ना. ये तो साइंटिफिक प्रिंसिपल है, है ना. द साउंड इज सेम बट द स्पेलिंग एंड मीनिंग इज डिफरेंट. सो अगर आप ये वाला प्रिंसिपल लिखोगे तो आपका जो है
एप्लीकेशन गलत हो जाएगा. सो प्लीज लर्न द स्पेलिंग ऑफ प्रिंसिपल, दैट इज कैपिटल PRINCIPAL. आपको याद रखना है कि अगर आपने स्पेलिंग गलत कर दी, PL की जगह PLE कर दी, तो वो तो साइंटिफिक टर्म हो जाएगा. सो आपको प्रिंसिपल की स्पेलिंग लर्न करनी है. फाइन, आई होप ये सबको याद रहेगा. देन अगेन लीव वन लाइन. देन स्टूडेंट द फोर्थ पार्ट इज द सब्जेक्ट. सब्जेक्ट में अब हम प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिख रहे हैं. प्रिंसिपल मैम हैज गॉट सो मेनी स्टूडेंट्स टू लुक आफ्टर, सो मेनी स्टाफ टू लुक आफ्टर. कितनी रोज एप्लीकेशन आती होगी. तो सब्जेक्ट में हम लिखेंगे कि हमको क्यों लेटर लिखना है, ताकि वो सब्जेक्ट से ही उनको समझ में आ जाए कि एप्लीकेशन क्यों लिखी है मुझे किसी भी स्टूडेंट ने. सो यहाँ पे हम सब्जेक्ट में, बिकॉज आज हम सिक लीव लिखेंगे, सो वील राइट लीव एप्लीकेशन. एंड कीपिंग इन माइंड दैट लीव्स एल विल बी कैपिटल एंड एप्लीकेशंस ए विल बी कैपिटल, ताकि वो हेडिंग पढ़ते उनको समझ में आ जाए कि बच्चे ने मुझे लेटर क्यों लिखा है. फाइन, सो द फोर्थ पार्ट इज द सब्जेक्ट. अब बेटा सब्जेक्ट के बाद हम लाइन छोड़ेंगे और ये लास्ट लाइन होगी जो हमको छोड़नी है एज पर द फॉर्मूला. ठीक है, ये लास्ट लाइन है. नाउ कम्स योर सैल्यूटेशन. अब आपका आएगा सैल्यूटेशन. सैल्यूटेशन मीन्स हम किसी को भी जब एड्रेस करते हैं, अगर हमसे बड़ा है, स्पेशली हम प्रिंसिपल मैम को लिख रहे हैं, टीचर को लिख रहे हैं, तो हम रिस्पेक्टेड लिखेंगे, बिकॉज वी रिस्पेक्ट देम, इजंट इट. सो यहाँ पे सैल्यूटेशन में हम रिस्पेक्टेड मैम लिखेंगे. फाइन, और ये आपको याद रखना है कि सैल्यूटेशन के बाद बेटा अब हम एक भी लाइन नहीं छोड़ेंगे. ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, बिकॉज आई हैव सीन मैक्सिमम चिल्ड्रन वो आदत है कि यहाँ लाइन छोड़ी, यहाँ लाइन छोड़ी. सैल्यूटेशन के बाद आपको कोई लाइन नहीं छोड़नी है. एंड इफ यू लीव एनी लाइन आफ्टर सैल्यूटेशन, द फॉर्मेट ऑफ योर लेटर विल बी इनकरेक्ट. आपका बेटा फॉर्मेट गलत हो जाएगा. तो ये आपको ध्यान रखना है कि सैल्यूटेशन के बाद आपको कोई लाइन नहीं छोड़नी है. फाइन, नाउ आफ्टर द सैल्यूटेशन कम्स द बॉडी ऑफ द लेटर. अब देखो मैंने कोई लाइन नहीं ड्रॉ की, दैट इंडिकेट्स कि आपको कोई लाइन नहीं छोड़नी है. अब आपका क्या आया बेटा, बॉडी ऑफ द लेटर. बॉडी ऑफ द लेटर में हम पूरा डिटेल लिखेंगे कि व्हाट इज आवर नेम, हम किस क्लास के हैं, हमारा नेम क्या है, हम प्रिंसिपल मैम को क्या लिखना चाहते हैं, हम उन्हें क्या रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमें क्यों चाहिए. ना आज हम सिक लीव एप्लीकेशन लिख रहे हैं, सो फॉर हाउ मेनी डेज वी वॉन्ट दिस सिक लीव एंड फॉर व्हाट इज द रीजन कि हमको वी आर अनेबल टू अटेंड द स्कूल, डेट एसेट्रा, आर नेम, क्लास, डेट, डिटेल्स, वाई वी वॉन्ट टू टेक लीव, ये सब किस में आएगा बेटा, बॉडी ऑफ द लेटर. फाइन, देन आफ्टर बॉडी ऑफ द लेटर कम्स द कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज. अब इसमें आपको एक और चीज बेटा ध्यान रखनी है कि कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज में हम स्पेशली जब एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो उसमें हमारा yours का why हमेशा कैपिटल होगा, हमेशा yours का why कैपिटल होगा. और हम ओबीडियंटली, स्पेशली जब हम टीचर को या प्रिंसिपल मैम को लिखते हैं तो हम ओबीडियंटली लिखते हैं, कि मतलब वो जो भी हमको कहेंगे हम उनकी बात मानेंगे, हम उनकी आज्ञा का पालन करेंगे. सो ओबीडियंटली मीन्स कि वॉट एवर यू टेल मी आई विल फॉलो दैट. ठीक है, सो You all also need to learn the spelling of obediently, because I've seen students कि उनके marks कब कट जाते हैं, y small लिख देते हैं, obediently की spelling लिख देते हैं, तो सीधे सीधे आपका one mark कट जाएगा. Fine, because each heading has got marks in the application. Fine, so आपको ध्यान रखना है कि yours का y आपका capital होगा and the spelling of obediently is OBEDIENTLY. Clear? So यहाँ आपने कॉम्प्लीमेंटरी क्लोज में आप क्या लिखेंगे, योर्स ओबीडियंटली. और लास्ट में आपका सिग्नेचर आएगा, दैट इज योर नेम, सॉरी नेम एंड क्लास. और मैं कैपिटल से लिख रही हूं, सो दैट दिस इंडिकेट्स कि आपको भी अपना जो नेम है वो कैपिटल से लिखना है. एंड यू नीड टू मेंशन योर क्लास एंड सेक्शन. फाइन, सो ये एट पार्ट्स है आपके एप्लीकेशन में. अगर ये एट पार्ट आपको बेटा समझ में आ गए तो एप्लीकेशन लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. फाइन, सबसे पहला तो ये जो हमारी लेफ्ट साइड में मार्जिन लाइन है, आर लेटर्स शुड फॉल वन बिलो द अदर. ऐसा नहीं कि ये मार्जिन लाइन में एक लेटर आपने यहाँ लिखा, एक यहाँ लिखा, एक यहाँ लिखा, एक यहाँ लिखा,
ऐसा करोगे तो बिल्कुल गलत हो जाएगा, आपके सारे लेटर्स वन बिलो दी अदर आने चाहिए, सो दैट यू द थिंग्स लुक नीट। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट कि आपके लेटर्स एक के नीचे एक आने चाहिए और आपका कोई भी लेटर मार्जिन लाइन को टच नहीं करना चाहिए, द फर्स्ट रूल ऑफ एप्लीकेशन। फाइन, ये सबको पहले याद रखना है, मार्जिन लाइन के पास से लिखना है, बट दैट डजंट मीन कि योर लेटर्स टू टच द मार्जिन लाइन। फाइन, एंड सबसे पहला इंडिकेशन, वेर एवर आई हैव ड्रॉन लाइंस, दैट्स एन इंडिकेशन कि वहां आपको लाइन छोड़नी है। ठीक है, जब भी हम हेडिंग लिखेंगे वी लीव टू लाइंस आफ्टर द हेडिंग then the sender's address. Now what do you mean by sender's address, students? The first part of the application is sender's address. That means the one who is writing the letter, uska address. Clear? Jo letter likh raha hai, yahan pe uska address aayega. Fine? And as class 3 students, all of you should be aware and your address should be known to you with correct spelling. And area ka naam, town ka naam, आपको कैपिटल से लिखना है। ये छोटी छोटी बातों में इंग्लिश में लैंग्वेज में मार्क्स कट जाते हैं। सो आपको अपने एरिया का नाम, कॉलोनी का नाम, लेन नंबर, हाउस नंबर, एवरीथिंग शुड बी ऑन योर टिप्स। फाइन, कीपिंग इन माइंड कि जितने भी प्रॉपर नाउन्स आएंगे वो सब कैपिटल से आएंगे। सो सबसे पहले आप सेंडर्स एड्रेस लिखोगे, फिर मैंने लाइन ड्रॉ की है, दैट्स एन इंडिकेशन कि आपको लाइन यहाँ पे एक लाइन छोड़ना है। मैंने लाइन ड्रॉ की, दैट मीन्स आपको लाइन नहीं ड्रॉ करना है बट आपको लाइन छोड़ना है। Then comes your date. Date में पहली date, month and year. Then जैसे आज date है 12, February's F will be capital. February's F will be capital. Then a comma and then 2021. ठीक है, ये date का format है. Then again leave one line. Then you need to write the receiver's address. आज हम किसको एप्लीकेशन लिख रहे हैं, जिसको भी एप्लीकेशन हम लिख रहे हैं उसका एड्रेस। एंड टुडे वी आर राइटिंग द एप्लीकेशन टू द प्रिंसिपल, सो वी विल बी राइटिंग द प्रिंसिपल, कीपिंग इन माइंड दैट प्रिंसिपल्स पी विल बी कैपिटल। द स्पेलिंग ऑफ प्रिंसिपल आई हैव रिटन एंड यू ऑल शुड नो दैट। द प्रिंसिपल, प्रिंसिपल किस इंस्टीट्यूशन की है, द नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन शुड ऑलवेज बी रिटन, द फर्स्ट लेटर शुड ऑलवेज बी बिगिन विद कैपिटल लेटर, कीपिंग इन माइंड। फाइन, so receiver's address, the principal, army public school, 39 GTC, varanasi. Varanasi's we again should be capital. Town ki spelling, area ki spelling, all should be correct. Then again leave one line, then the subject. Subject mein you will write leave application. Fine, after subject we'll be leaving the line and that is the last line jo hum chhodenge. Subject ke baad jo hum line chhodenge wo aakhri line hai, उसके बाद फिर कहीं भी लाइन नहीं छोड़नी है, ये बेटा ध्यान में रखना है। दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, बिकॉज सब्जेक्ट के बाद सैल्यूटेशन आता है और सैल्यूटेशन के बाद अगर आपने लाइन छोड़ी तो आपका लेटर गलत हो जाता है। फाइन, सो सब्जेक्ट के बाद सैल्यूटेशन में हम रिस्पेक्टेड मैडम लिखते हैं। ठीक है, रिस्पेक्टेड मैडम, उसके बाद बॉडी ऑफ द लेटर। रिस्पेक्टेड मैडम के बाद आपको एक भी लाइन नहीं छोड़नी है बेटा, ये एकदम दिमाग में बैठा लीजिए। फाइन, आपके बुक में जो फॉर्मेट दिया है दैट इज इनकरेक्ट, आपकी ग्रामर बुक में जो फॉर्मेट है दैट इज इनकरेक्ट, एंड व्हाट वी हैव लर्न्ड इज हमें सब्जेक्ट के बाद एक लाइन छोड़नी, उसके बाद सैल्यूटेशन है, सैल्यूटेशन के बाद रिस्पेक्टेड मैम के बाद हमको एक भी लाइन नहीं छोड़नी। देन मतलब लास्ट लाइन आपकी फोर्थ पार्ट के बाद होगी, फिफ्थ के बाद आपकी एक भी लाइन नहीं छूटेगी। सैल्यूटेशन के बाद बॉडी ऑफ द लेटर जिसमें आप डिटेल्स लिखोगे। Then comes your complimentary clause. Complimentary clause में जब हम school में application लिखते हैं तो हम हमेशा yours obediently लिखते हैं। Yours obediently में Y capital होगा and obediently की spelling OBEDIENTLY. And last comes your name and class and section. Fine, name will always be written in capital letter and below that you'll write the class and section. So I hope now these 8 parts of the formal letter are clear to you. Now I'm going to start with the letter writing. Clear? अब हम letter लिखने जा रहे हैं. Fine? So let's assume this line as our margin line of the notebook. ठीक है? Now heading is write a letter to the principal
requesting her to grant you a day's sick leave. Write a letter to the principal requesting her to grant you a day's sick leave. अब हम principal को आज letter लिखेंगे जिसमें हम उनको request करेंगे कि हमको एक दिन की वो सिक लीव दे दे। एट टाइम्स होता है कभी हमको कोल्ड एंड कफ हो जाता है, वायरल हो जाता है, बॉडी पेन और स्टमक एक, टूथ एक, समथिंग लाइक दैट। सो वी विल बी रिक्वेस्टिंग आवर प्रिंसिपल टू ग्रांट अस वन डे सिक लीव। फाइन, ये हमारा हेडिंग है। सो एवरीवन प्लीज राइट द हेडिंग दैट राइट अ लेटर टू द प्रिंसिपल रिक्वेस्टिंग हर टू ग्रांट यू अ डे सिक लीव। अ डे सिक लीव मीन्स वन डे सिक लीव। फाइन, सो सबसे पहले हेडिंग लिखने के बाद व्हाट आर वी सपोज टू डू, वी नीड टू लीव टू लाइंस। Wherever I'm drawing lines, that is an indication for you to leave the line. अब बेटा, line छोड़ने के बाद हमारा first part क्या था? First part letter का क्या था? है ना? That was the sender's address. अब यहाँ पे सबको अपना address पता है, so let's write. तो आज मैं ऐसे ही कोई एक address लिख रही हूँ, 12/3 पीरकंठी line, GTC 1। ठीक है, मैंने एक GTC के किसी क्वार्टर का नंबर लिख दिया। फाइन, मैंने एक भी कोई एड्रेस लिख लिया। अब आपको यहाँ पे, आप तो इस एड्रेस पे रहते नहीं हो, यू नीड टू राइट योर एड्रेस। मैंने ऐसे ही आई हैव जस्ट रिटन अ क्वार्टर नंबर ऑफ 39 GTC, बट यू विल नॉट राइट दिस एड्रेस, यू विल बी राइटिंग योर ओन एड्रेस। फाइन, सो 12/3 पीरखंटी लाइन, 39 GTC, वाराणसी। फाइन, यहाँ पे आप तो इस घर में नहीं रहते, उस क्वार्टर में, सो यू विल बी राइटिंग योर एड्रेस। क्लियर? देन आफ्टर दिस अगेन लीव वन लाइन। वेर एवर आई एम ड्रॉइंग अ लाइन, दैट्स एन इंडिकेशन फॉर यू टू लीव वन लाइन। फाइन, मैंने लाइन ड्रॉ कर दी, आपके लिए इंडिकेशन है कि आपको वहां पे लाइन छोड़नी है। सेंडर्स एड्रेस, योर एड्रेस, क्लियर? देन कम्स दी डेट। अब डेट में आज क्या डेट है? 12 February, फेब्रुअरी से फिल बी कैपिटल FEBRUARY। अगर फेब्रुअरी की स्पेलिंग गलत लिखी तो फिर आपके मार्क्स कट जाएंगे। फाइन, सो ये याद रखना है कि हमको मंथ्स के नेम है वो प्रॉपर नाउन है और वो हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होते हैं। क्लियर? ये छोटी छोटी चीजें हैं बेटा जिसमें आपके मार्क्स कट जाते हैं, बिकॉज हर एक पार्ट का नंबर होता है। सेंडर्स एड्रेस में जो भी लोकेलिटी, लेन, वॉट एवर जो भी नेम है वो कैपिटल में होना चाहिए। क्लियर? अब देखा आपने, पीरकंठी लाइन का पी कैपिटल है, यहाँ पे फेब्रुअरी का एफ कैपिटल है, वाराणसी का एफ कैपिटल है, सॉरी वी कैपिटल है। तो ये सारी छोटी छोटी चीजें आपको माइन्यूटली ऑब्जर्व करनी है। सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस, देन लीव वन लाइन, देन कम्स दी डेट। डेट में जो भी डेट है, जिस भी दिन आपका एग्जाम है, आप उस दिन की डेट डालोगे। क्लियर? आफ्टर दी डेट अगेन लीव वन लाइन। डेट के बाद फिर आप एक क्या करोगे, लाइन छोड़नी है। नाउ कम्स व्हाट, द रिसीवर्स एड्रेस। थर्ड पार्ट क्या है? रिसीवर एड्रेस। और रिसीवर कौन है? जिसको हम लेटर लिख रहे हैं। सेंडर कौन? जो लेटर लिख रहा है। और रिसीवर कौन? जो लेटर रिसीव कर रहा है, जिसको सेंडर लेटर लिख रहा है वो रिसीवर। और यहाँ पे हम किसको लेटर लिख रहे हैं? टू द प्रिंसिपल। फाइन, सो अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसमें मैक्सिमम बच्चे मिस्टेक करते हैं, द, ठीक है, प्रिंसिपल। सो प्रिंसिपल्स पी विल बी कैपिटल, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग टू नोट डाउन। अधिकतर बच्चे गलत स्पेलिंग लिखते हैं, कैपिटल PRINCIPAL। फाइन, इसको एकदम दिमाग में बैठा लो कि प्रिंसिपल का पी कैपिटल होगा और प्रिंसिपल की स्पेलिंग है ना। सीनियर क्लास के बच्चे भी गलत करते हैं, इसीलिए ये जितनी जल्दी आप सीख जाओगे उतना जल्दी आपका फायदा होगा। फाइन, सो प्रिंसिपल्स पी विल बी कैपिटल PRINCIPAL।
नाउ कम्स दी कहाँ की प्रिंसिपल दी नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन. तो हम किस स्कूल में पढ़ते हैं बेटा? आर्मी पब्लिक स्कूल. सो आर्मी इज ए कैपिटल. आप ध्यान से देखिए, पब्लिक्स पी कैपिटल, स्कूल्स एस कैपिटल. ठीक है, अब ये छोटी छोटी बातें आपको याद रखनी. आर्मी का ए कैपिटल, पब्लिक का पी कैपिटल एंड स्कूल का एस कैपिटल. देन कम्स 39 जीटीसी. हमारा स्कूल कहाँ पे सिचुएटेड है? 39 जीटीसी एंड कॉमन वाराणसी. वाराणसी का वी कैपिटल. ठीक है, हमेशा सिटी का जो फर्स्ट लेटर है वो कैपिटल होगा, बिकॉज सिटी जो है आपकी प्रॉपर नाउन है. सो वाराणसी. क्लियर? ये हमने क्या लिखा? रिसीवर्स एड्रेस. फाइन. अब इसके बाद फिर हम एक लाइन हमने ड्रॉ की, दैट मीन्स यहाँ पे आपको फिर एक लाइन छोड़ना है ना. सेंडर्स एड्रेस के बाद एक लाइन छोड़ना है, डेट के बाद एक लाइन छोड़ना है, रिसीवर्स एड्रेस के बाद एक लाइन छोड़ना है. देन कम्स दी फोर्थ पार्ट, दैट इज दी सब्जेक्ट. और सब्जेक्ट हम एप्लीकेशन क्यों लिख रहे हैं प्रिंसिपल मैम को? टू अवेल लीव. सो वी विल बी राइटिंग लीव. अब बेटा लीव का एल कैपिटल, एल ई ए वी ई लीव एप्लीकेशन, एंड एप्लीकेशन ए अगेन विल बी कैपिटल. फाइन. सो हमने सब्जेक्ट में क्या लिखा? लीव एप्लीकेशन. फाइन. अब सब्जेक्ट लिखने के बाद हम ये लास्ट लाइन छोड़ेंगे. इसके बाद अब हमें कोई भी लाइन नहीं छोड़नी. हमारी लास्ट जो लाइन है फोर्थ पार्ट के बाद होगी, उसके बाद आएगा सैल्यूटेशन, और सैल्यूटेशन के बाद हम कोई भी लाइन नहीं छोड़ेंगे. जस्ट अ मिनट, थोड़ा सा स्लाइड हो गया. एक सेकेंड. ये बेटा ध्यान रखना है कि सैल्यूटेशन के बाद आपको एक भी लाइन नहीं छोड़नी है. ठीक है, ये हमने लीव एप्लीकेशन लिखा. फाइन. और इसके बाद ये हम लास्ट लाइन छोड़ेंगे. इसके बाद अब कोई भी लाइन नहीं छोड़नी है. अब हमारा आएगा सैल्यूटेशन. सैल्यूटेशन का मतलब क्या होता है? कि हाउ डू वी एड्रेस द पर्सन दे आर राइटिंग द लेटर. सो वी रिस्पेक्ट आवर प्रिंसिपल, सो वी विल बी राइटिंग रिस्पेक्टेड. ना अब हमारी प्रिंसिपल मैम लेडी है, तो उनको हम मैडम कहेंगे. अगर कहीं आप किसी टीचर को लिख रहे हैं जो मेल है, तो उनको आप सर कहेंगे. सो वी राइट रिस्पेक्टेड मैडम. अगर यहाँ पे किसी हम सर को लिखते होते है ना, सो आप वहां पे मैडम की जगह क्या लिखेंगे? सर. तो हमने क्या लिखा? रिस्पेक्टेड मैडम. अब बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, अब इसके बाद रिस्पेक्टेड मैडम के बाद आपको एक भी लाइन नहीं छोड़नी है. अगर आपने लाइन छोड़ी तो आपका लेटर गलत हो जाएगा. क्लियर? फाइन. बस ये दिमाग में बैठाना है कि हमें फोर्थ पार्ट के बाद लास्ट लाइन छोड़नी है, फिफ्थ पार्ट से हमको एक भी लाइन नहीं छोड़नी है. आई होप अभी ये वाला क्वेश्चन सबको एकदम क्लियर हो गया है. मैं फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ, क्योंकि अब मैं इसको इरेज करके फिर आपका बॉडी ऑफ द लेटर स्टार्ट करूंगी. ठीक है, सो फर्स्ट पार्ट ऑफ द लेटर इज द सेंडर्स एड्रेस. सेंडर्स एड्रेस में आप ये वाला एड्रेस नहीं कॉपी करेंगे. फर्स्ट पार्ट में यहाँ पे आप अपना एड्रेस लिखेंगे. देन यू लीव वन लाइन, देन यू राइट द डेट. क्या लिखोगे बेटा? डेट. डेट में 12 February, 2021. और जो भी डेट, जिस भी दिन आपका एग्जाम हो, जिस भी दिन आप एप्लीकेशन लिख रहे हो, उस दिन की डेट. फाइन. ऐसा नहीं कि आज से एक महीने बाद एप्लीकेशन लिख रहे हो तो आप 12 February ही लिखोगे. जो उस दिन की डेट होगी आप वो वाली डेट डालेंगे. देन कम्स अगेन यू नीड टू लीव वन लाइन. फिर उसके बाद आपका आएगा द रिसीवर्स एड्रेस. रिसीवर्स एड्रेस कौन? जिसका आप लेटर लिख रहे हो. तो द प्रिंसिपल आर्मी पब्लिक स्कूल 39 GTC वाराणसी. देन लीव वन लाइन. देन कम्स द सब्जेक्ट. सब्जेक्ट हम लेटर क्यों लिख रहे हैं? आफ्टर द सब्जेक्ट आप लास्ट लाइन छोड़ोगे, उसके बाद इज योर सैल्यूटेशन. ना बेटा आई एम इरेजिंग दिस, मैं फिर से यहां से स्टार्ट करूंगी. क्लियर? ना इसके बाद हमने कहां खत्म किया था? सैल्यूटेशन पे, इजंट इट? तो मैं फिर से रिपीट कर दे रही हूँ सैल्यूटेशन, ताकि किसी को कोई कंफ्यूजन ना हो. अब डबल मत लिखना. ठीक है, सो रिस्पेक्टेड मैडम यहां हमने लिखा था,
Now, अब comes the body of the letter. अब हमको कोई लाइन नहीं छोड़ना. So we'll write. अब ये ध्यान में रखना है कि हमारे सारे लेटर्स एक के नीचे एक आए. फाइन. सो रिस्पेक्टेड मैडम, दिस इज टू ब्रिंग अंडर योर काइंड कंसीड duration that I के बाद मैं एक डैश बना रही हूं. यहां पे आप क्या लिखोगे अपना नेम. What you will write over here? Your name. ठीक है. I में आप नेम लिखोगे. ठीक है. आपका नाम अगर चिन्मय कबडवाल है, आप चिन्मय कबडवाल लिखोगे. आपका नाम अंश सामंत है, आप अंश सामंत लिखोगे. आपका नाम अगर रिया है तो आप रिया लिखोगे. आपका नाम अगर रिद्धि सिंह है तो आप रिद्धि सिंह लिखोगे. फाइन. आपका नाम जीविका यादव है तो आप जीविका यादव लिखोगे. आपका नाम अमन सिंह है तो आप अमन सिंह लिखोगे. जो भी आपका नेम है वो आप यहाँ पे लिखोगे. सो आई सपोज मेरा नाम नंदिनी है, सो आई बी राइटिंग आई नंदिनी सिंह. देन आफ्टर योर नेम यू पुट अ कॉमा. A student of class 3rd. Let's see B. चलो सपोज मैं क्लास थर्ड बी की स्टूडेंट हूं तो मैंने बी लिखा. आप अगर ए के स्टूडेंट हो तो आप ए लिखोगे. सी के हो तो A student of class 3rd B will be unable to attend the school on. Suppose हमारी तबीयत 12th को खराब हो गई तो हमें next day की छुट्टी चाहिए, है ना. So we'll be writing on 13th February. बार सर्दी जुकाम हो जाता है ये बेटा. सो यू विल बी राइटिंग कफ COUGH कफ. बच्चों का अधिकतर सर्दी जुकाम होता है और उसके लिए उनको एक दिन की छुट्टी चाहिए. कफ एंड कोल्ड. सो ऑन 13th February 2021 एज आई एम सफरिंग फ्रॉम कफ एंड कोल्ड काइंडली grant me a heading zero a day's sick leave. Days ke baad apostrophe s. A day's sick leave and oblige. जहां ऑब्लाइज खत्म हो फिर न्यू लाइन पाएंगे फुल स्टॉप लगा के. थैंकिंग यू. जहां थैंकिंग यू हुआ वहीं पे खत्म करेंगे न्यू लाइन से. योर्स. योर्स का वाई कैपिटल. Obediently की स्पेलिंग करेक्ट लिखना. नाउ योर नेम. अपना नेम कैपिटल लेटर्स में और नेम के नीचे क्लास. विच क्लास? थर्ड बी. फाइन. सो यहां पे आप क्या लिखोगे? नेम और क्लास.
सो अभी आई होप सबको एप्लीकेशन लिखना आ गया बॉडी ऑफ द लेटर में रिस्पेक्टेड मैडम, ठीक है ये सैल्यूटेशन है, इसके बाद लाइन नहीं छोड़ना, फिर बॉडी ऑफ द लेटर. This is to bring under your kind consideration. The spelling of consideration is CONSIDERATION. That I, your name. यहाँ पे underline नहीं करना है आपको. जहाँ मैंने line खींची यहाँ पे आपको अपना name लिखना है. इसलिए मैंने यहाँ पे name लिखा. A student of class 3rd B will be unable to attend the school on 13th February next day के लिए. ठीक है. 2021. As I am suffering from cough and cold. Kindly grant me a day's sick leave and oblige. Days में apostrophe S. Then thanking you new line से उसके नीचे complimentary clause that is yours obediently. Then your name in capital letters and then your class in section. So students, I hope now you all can write sick leave's application to the principal. अभी सब लोग sick leave की application principal को लिख सकते हैं. Please do learn the format so that you write the correct application. That's all for today, students. Please do practice applications and learn the 8 main parts of the application so that your format is correct. And keeping in mind that all your letters should fall one below the other. Thank you, students. Have a good day ahead.